ਜਿੱਥੇ ਕੱਲ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਮਨਾਇਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਅੱਜ BSF ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਰੌਣਕਾਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਸਵੀਰਾਂ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ ਪੂਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਤੀਕਰ IG ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਉਣਗੇ, ਇਨੋਗਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਸਟਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਇੱਥੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਤਮਾਮ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਪੂਰਾ ਮੇਲੇ ਵਾਂਗੂ ਸਜਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਇਸ ਵੇਲੇ BSF ਕੈਂਪਸ। ਔਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ IG BSF ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਗੇ, ਇਨੋਗਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨਗੇ ਮੇਲੇ ਦੀ ਔਰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇਹ ਮੇਲਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਚੱਲੇਗਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਨੋਗਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ IG ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਰਿਬਨ ਕੱਟ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮੇਲੇ ਦੀ ਘੁਣ ਚੁਕਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਔਰ ਮਿਲਟਸ ਮੇਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਲਗਾਇਆ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਮਿਲਟਸ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਤਾਕਤਵਰ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ IG ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਡਰੋਨ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਨਬੂਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਮਾਮ ਹੱਥਕੰਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਅਪਣਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੀਰੋਇਨ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੋਂ ਤਸਕਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਔਰ 400 ਕੁਇੰਟਲ ਦੇ ਕਰੀਬ 400 ਕਿਲੋ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮਾਫ ਕਰਨਾ 400 ਕਿਲੋ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੀ ਹੀਰੋਇਨ ਆ ਉਹ ਤਬਾਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ 65 ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੇ ਡਰੋਨ ਸੀਗੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਨਸ਼ਟ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਤਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ IG BSF ਕੈਂਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨੋਗਰੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸੀਡਸ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿਲਟਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦੈਨਿਕ ਸਵੇਰਾ TV ਤੇ ਲਗਾਤਾਰ IG BSF ਇਨੋਗਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀਡਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਮਿਲਟਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜਾ ਮਿਲਟਸ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਤਮਾਮ ਬਿਸਕਿਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਬਣਾਏ ਗਏ ਔਰ ਸ਼ੂਗਰ ਫ੍ਰੀ ਜਿਹੜੇ ਬਿਸਕਿਟ ਹੈਗੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਰੱਖੇ ਗਏ ਨੇ। ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰਾਲੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਕੇ ਆਦੇਸ਼ਾਂ ਦੁਆਰਾ ਔਰ BSF ਬਲ ਮੁਖਿਆਲੇ ਕੇ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਨ ਮੇ ਆਜ ਇਸ ਦੀਪਾਵਲੀ ਕੇ ਸੁਬਹ ਅਵਸਰ ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਫਰੰਟੀਅਰ ਜਲੰਧਰ ਕੇ ਪ੍ਰਾਂਗਣ ਮੇ ਯਹਾਂ ਮਿਲੇਟ ਮੇਲਾ ਆਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਮਿਲੇਟ ਮੇਲਾ ਮੇ ਜੋ FPOs ਹੈ, ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਿੰਗ ਆਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਪੰਜਾਬ ਔਰ ਰਾਜਸਥਾਨ ਸੇ ਆਏ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮਿਲੇਟਸ ਹੈ ਉਹ ਮਿਲੇਟਸ ਦਾ ਐਗਜ਼ੀਬਿਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਯਹਾਂ ਸੇਲ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਆਰਡਰ ਪੇ ਵੀ ਖਰੀਦਨੇ ਕਾ ਪ੍ਰਾਵਧਾਨ ਹੈ। ਮਿਲੇਟਸ ਮੇ ਜੋ ਹਮ ਡੇਲੀ ਯੂਜ਼ ਵਾਲੇ ਮਿਲੇਟਸ ਹੈ ਜੈਸੇ ਜਵਾਰ ਹੈ, ਸੋਰਗਮ ਹੈ, ਰਾਗੀ ਹੈ, ਬਾਜਰਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕਾ ਸਾਰਾ ਯਹਾਂ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਔਰ ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਐਂਡ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈ ਮਿਲੇਟਸ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਇਹ ਹਮਾਰਾ ਯਹਾਂ ਜੋ BSF ਮੇ ਹਮ ਹਮਾਰੇ ਜੋ 20 ਬਟਾਲੀਅਨ 4 ਸੈਕਟਰ ਔਰ ਫਰੰਟੀਅਰ ਮੇ ਹਮਾਰੇ BSF ਮੇਸ ਮੇ 30% ਕੇ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਮ ਮਿਲੇਟ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਪ੍ਰਯਾਸ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮਿਲੇਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰੇ ਔਰ ਜੋ ਹੈ ਇੱਕ ਭਾਰਤ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲੀ ਇੱਕ ਮਿਲੇਟ ਐਕਸਪੋਰਟਿੰਗ ਕੰਟਰੀ ਹੈ। ਮਿਲੇਟ ਹਾਈਐਸਟ ਮਿਲੇਟਸ ਜੋ ਹੈ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਮੇ ਭਾਰਤ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਉਸਕਾ ਹਮ ਕੰਜ਼ਮਪਸ਼ਨ ਕਰੇ ਔਰ ਸਵਸਥ ਰਹੇ। ਦੀਵਾਲੀ ਕੇ ਦਿਨ ਮੇਲਾ ਰੱਖਾ ਗਿਆ, ਜਵਾਨੋਂ ਕੋ ਕਿਆ ਮੈਸੇਜ ਹੈ? देखिए ऐसा है कि आप जो भारत के नागरिक है वो अपने घर में सुरक्षित रहे इसीलिए BSF के जवान तत्परता से इंटरनेशनल बॉर्डर पे अपने घर से हजारों किलोमीटर दूर रह के वहाँ ड्यूटी देते हैं। रात भर ड्यूटी पैरा देके ये सुनिश्चित करते हैं कि भारत का सामान्य नागरिक जो है अपने परिवार के साथ खुशी बांट सके, दिवाली मना सके। मैं मेरे सीमा प्रहरियों को यही मैसेज देना चाहता हूं कि आप जो है आपका मनोबल बहुत ऊंचा है और आपकी वजह से ये पूरे भारतवर्ष में सुखद और संपन्नता से दिवाली मनाई जा रही है और मेरी जो है उनके परिवार के साथ उनके साथ जो है शुभकामनाएं हैं और बहुत बहुत हार्दिक बधाई दिवाली दीपावली के लिए।
सर सीमा पार की बात की जाए तो लगातार जो कि ड्रोन की एक्टिविटी है लगातार हो रही है, रोज ड्रोन पकड़े जा रहे हैं, कई तरह के ड्रग्स और एम्यूनिशन पकड़े जा रहे हैं, तो इस पर अभी तक BSF क्या कर रही है? BSF जो देखिए, जो ड्रोन और जो हेरोइन, ज़्यादातर 100% जो हेरोइन है वो पुश की जा रही है पाकिस्तान से, हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ है, और एक नेफरियस डिज़ाइन के तहत ये आती है, और हम पूरी तरह से जागरूक है और हम पूरी तरह से उसको, उसका जो उनका डिज़ाइन है वो निस्तनाबूत करने में अभी तक कामयाब हुए हैं और आगे भी कामयाब हुए होंगे। जैसा कि आपको आपको जानकारी होगी कि अभी तक जनवरी से अभी तक हमने करीब 400 किलो हेरोइन का अभी तक सीज़र किया है और करीब 65 ड्रोन जो है उनके गिराए हैं, और इसी तरह से हम जो हमारे सीमा प्रहरी है जो इंटरनेशनल बॉर्डर पे है, ड्रोन सुनते ही एक्शन में आ जाते हैं, तत्परता से हम काम करते हैं और हम पूरी तरह से फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जिसको बोलते हैं, भारत की सीमा, पहली सीमा पंक्ति, उस तरह से काम कर रहे हैं। और ये नशा मुक्ति में भी हम, ये भारत की पहली सीमा पंक्ति है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। पंजाब पुलिस के साथ पिछले समय कुछ आपने प्रेस वार्ता की थी और हाईटेक जो आपने CCTV लगाने की बात की थी जिसमें 20,000 करोड़ की बात हुई थी खर्चे की, तो अभी तक कोई एक्टिविटी वहाँ पे हुई है? CCTV हाईटेक कैमरे लगाए गए हैं बॉर्डर पर? देखिए ऐसा है कि ये पंजाब गवर्नमेंट का एक अच्छा फैसला था कि वो डेप्थ में जहाँ ऊपर से ड्रोन आते हैं और वो ड्रोन ड्रॉपिंग जो हीरोइन नीचे पीछे गिराते हैं, तो उसको ताकि ये स्मगलर को हम पकड़ सके, उसके लिए पंजाब गवर्नमेंट ने 20 करोड़ रुपए का फाइनेंशियल प्रावधान किया था डेप्थ में CCTV लगाने के लिए। पर ये उनका प्रोजेक्ट है, हमने उनको हर संभव मदद की है, CCTV कहाँ होंगे, कैसे होंगे और उसका नेटवर्क कैसे होगा, ये सारा हमने टेक्निकल उनको प्रोवाइड किया है। और जो पंजाब पुलिस का पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन है उसको कॉन्टैक्ट मिला है और उसमें वो उनका काम चल रहा है। सर क्या लगता है कि CCTV कैमरे लगाने के बाद, जैसे आगे फॉग का सीज़न आ रहा है क्योंकि फॉग में विजिबिलिटी बॉर्डर में तो बिल्कुल कम हो जाती है, टेम्परेचर माइनस में चला जाता है, तो ऐसे में ड्रोन की एक्टिविटी को कैच कर पाएगा? देखिए ऐसा है कि फॉग के जो अभी विंटर में फॉग आएगा उसके लिए हमने अभी से फॉग में हमारा कैसा डोमिनेशन होगा, हम कहाँ रहेंगे, काउंटर पार्ट की नज़र, ड्रोन कहाँ से आएगा, वो कैसे उड़ेगा, किस ट्रैजेक्टरी में जाएगा, ड्रोन ड्रॉपिंग कहाँ करेगा, ये हमने ऑलरेडी चाक आउट प्लान कर लिया है। और जैसे फॉग में भी हम किसी भी स्मगलर को ये मौका बिल्कुल नहीं देंगे कि वो हमारे प्रदेश में आके पंजाब में बॉर्डर पे वो ड्रोन ड्रॉपिंग करके भाग जाए। हम उसके लिए पूरी तरह से मुस्तैद है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस BSF है। इसके साथ साथ डेप्थ में हम पंजाब पुलिस के साथ काम करेंगे, जो विलेज डिफेंस कमिटीज़ है VDC के साथ काम करेंगे, और जो यूथ क्लब है उनको भी हम रोप इन कर रहे हैं ताकि जो है ये फॉग में हम लोग जो है उनका उनको जो है बिल्कुल मौका नहीं देंगे और पूरी तरह से मुस्तैद रहेंगे। इस वेले दी तस्वीर जड़ियाँ वो जलंधर BSF कैंपस तो असं दिखा रहे थे और BSF IG जड़े थे उन्होंने वालों इनॉग्रेशन की गई है और तमाम जड़े मिलट्स जड़े इतने लगाए गए है उन्होंने बारे जानकारी जी है वो हासिल कर रहे हैं। फिलहाल मैनू तो मेरे कैमरामैन दियो इजाजत, धन्यवाद।